क्यों घर से फूल डाबो ठीक हो इससे केवाड़ी में खट खट आवाज आते हो लगता तो कोई लात लगे मार के हरा बोले जो तो सुन ले चल गए केवाड़ी में आवाज आवे जो यार घर में चिट्ठी दियो फूल उठी आप पे आदमी लग गया है केस भी होगा एकरा पैन कार्ड उसमें दूसरा लोन देखाय रहलो हाँ हाँ शिविर में चढ़ी गेलो छे एकरा पैन मांगलो छे पता चलले हमरा शुक्रवार के आ कोई मैसेज नहीं देखबे लिए बेटा शुक्रवार के मोबाइल सब कुछ मतलब ठप बेच बर्बाद हो जाएगा कोनो ना चले जे कुछ लोन लिए थे या ना ले लो मेरे नंबर कोई दूसरा के ना वो पैन कार्ड रखली हमरा नंबर छे नंबर नहीं आपका सब चीज है नहीं ओकरा जे देखाय छै लैपटॉप पर खाली नंबर हाँ तो नंबर पैन कार्ड मैं तो पैन कार्ड है कार्ड में संपर्क में डेटा आ जाता है हाँ सब आ गया है ऐसी के नाम पे लोन भी है इसी के नाम पर 5 लाख रुपए का बोलिए जबकि हम लिए हम लोग नहीं कुछ नहीं किया बाबा के नाम पता एकरा समाधान ओकरा बतेले बुद्धि चिंता में छै बाबा हालत खराब छै डरोसिस में चिंता से केना ओकरा करते केना समाधान होते बतेते आप देखिए सुनिए हम ये सब पढ़े लिखे नहीं है हम मूर्ख हैं इसके मामले में को हवा नहीं है कि हम कर दे हम आपका मैया कृपा से पूजा करेंगे और आप ऑफिस में मिलिए रास्ता बतेते आप मिलिए इसमें कंप्लेन कीजिए कि ऐसा बात हम नहीं लिए तो हमारा फोटो दूसरा नंबर जेजात भी तो देंगे लोन में साइन करते हैं ना साइन कर ले साइन भी हमारा नहीं है कुछ ना खाली सब कम लिख के दिए हैं कि नहीं कहाँ घर है फूल उठे क्या नाम है घर आपका करंग है कमाते होंगे वृद्धि नहीं होता होगा नहीं हो रहा है इधर ये घर में पैसा आता होगा निकल जाएगा टेर नहीं चलेगा मैंने खर्च हो जाता है खर्च हो जाता है वो खर्च करेंगे बिजली बराबर फेरा लगेगा आमदनी जो आता है उससे ज्यादा खर्च है गंगा जी का मट्टी लेके ये घर आपका ठीक हो जाएगा